everyone, good morning all of you. So here in this video, the part 2 of exercise 6e, I'm going to start question number 21. I hope till question number 20 of exercise 6e it is clear to you all. It's very easy. You have to just apply the formula of a square minus b square, and accordingly you will get the binomials given or the expression given into the factorized form. Okay, like you will be getting it into a plus b into a minus b form, just in the product form. Clear? So in the same way we will be proceeding with question number 21. Nothing different it is there. So let us see question number 21. Question number 21 is 4 by 25 m square minus 64. So you know 4 का स्क्वायर रूट 2 होता है और 25 का स्क्वायर रूट 5 होता है और m स्क्वायर का स्क्वायर रूट m होगा. सो इट विल बी 2 बाई 5 एम होल स्क्वायर माइनस 64 इज द का स्क्वायर रूट होता है 8. सो इट बिकेम इन द फॉर्म ऑफ a स्क्वायर माइनस b स्क्वायर. सो नाउ इट विल बी रिटन एज 2m. 2 इंटू m इज 2m बाई 5 प्लस 8 इंटू 2m by 5 minus 8. That's all. And this is how factorization for question number 21 has been done. Okay. So now let us see question number 22. Question number 22 is 9 minus y square by 4. It's also very easy. X square ka square root hota hai x aur 9 ka square root hota hai 3. So it will be written as x by 3 whole square minus y square ka square root hota hai y, 4 ka square root 2, y by 2 whole square. So this is the factorization for question number 22. Now let's see question number 23 then. क्वेश्चन नंबर 23 जो है वो बोलेगा 36 बाई ए स्क्वायर माइनस 25 बाई बी स्क्वायर. सो 36 का स्क्वायर रूट होता है 6 बाई ए होल स्क्वायर माइनस 5 बाई बी होल स्क्वायर विच इज इक्वल टू 6 बाई ए प्लस 5 बाई बी इंटू 6 बाई ए माइनस 5 बाई बी. So this is how factorization for question number 23 will be done. Next, see question number 24. Question number 24 is x square minus 0.01. So x square can be written as x whole square, 0.01 can be written as 0.1 whole square, which implies x square it will be 9 ka square minus x minus 7 whole square. So a square and minus b square will be equal to a plus b, okay, into a minus b. यहाँ पे b के प्लेस में पूरा का पूरा x minus 7 है. So in place of b we have written x minus 7. So don't be worried or confused. In the next step, brackets will be removed. It will be 9 plus x minus 7 into 9 minus x minus minus plus 7. So, यहाँ पे हो जाएगा 9 minus 7 is 2. 2 plus x, इधर हो जाएगा 9 plus 7 is 16 minus x. This is how factorization for question number 25 will be done. Okay. Now, see question number 26. So let us see what is question number 26 here. It is x cube minus x. Now this x cube cannot be written in terms of x whole square like that. Okay, it cannot be converted into a whole square number. But I can do is, here it is x cube and here it is x.
सो अमाउंट फ्रॉम द टू टर्म एक्स कैन बी टेकन कॉमन, है कि नहीं? इन दोनों टर्म से मैं एक्स कॉमन ले सकता हूँ और यहाँ पे बचेगा एक्स स्क्वायर, और इधर बचा कुछ भी नहीं कॉमन बचा तो वन. सो नाउ द सेकेंड फैक्टर दिस कैन बी कन्वर्टेड इन टू एक्स होल स्क्वायर माइनस वन होल स्क्वायर. दिस विल बिकम एक्स प्लस वन इंटू एक्स माइनस वन. क्लियर? एनी इश्यूज? दिस इज लिटिल ट्रिकी एंड इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन. ओके, एग्जाम में बहुत इजी क्वेश्चंस नहीं आएंगे ना. क्वेश्चन नंबर 27 भी इसी से रिलेटेड ऐसा ही है थोड़ा. ठीक है, सॉरी फॉर द डिस्टर्ब. सो क्वेश्चन नंबर 27 देखते हैं. क्वेश्चन नंबर 27 जो है इसमें 18 ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर है माइनस 32. सो यू कैन सी, आप 18 इज नॉट अ परफेक्ट स्क्वायर नंबर एंड 32 इज ऑल्सो नॉट नॉट अ परफेक्ट स्क्वायर नंबर. सो समथिंग कॉमन जा रहा है दोनों में, टू कॉमन लिए, इधर बच गया 9 ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर और इधर बचा 16. सो व्हेन आई टेक टू कॉमन इट बिकम्स 2 × 9 ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर माइनस 16. सो यहाँ पे अब मेरे को होल स्क्वायर में कन्वर्ट करना है, 3 ax होल स्क्वायर माइनस 4 होल स्क्वायर. 3 ax प्लस 4 a प्लस b, है कि नहीं? a माइनस b. सो अल्टीमेटली कर्ली ब्रैकेट का जरूरत नहीं था, सिंपली आई रोट, सो आई एम रिमूविंग इट. आप ये वाला स्टेप यहीं पे लिख सकते थे सो दैट एक स्टेप कम हो जाता, मैं ज़्यादा लिख दिया. ठीक है, लेट्स सी क्वेश्चन नंबर 28 देन. क्वेश्चन नंबर 28 इज 3x³y माइनस 243xy³. सो आपको दिख रहा है कि x³ को आप होल स्क्वायर में कन्वर्ट नहीं कर सकते, यहाँ पे अकेला y है, इट कैन नॉट बी कन्वर्ट इन टू होल स्क्वायर. अगेन हियर अलोन x है, x का पावर 1 है, होल स्क्वायर में कन्वर्ट नहीं हो सकता, y² में कन्वर्ट नहीं हो सकता. 3 इज ऑल्सो नॉट अ परफेक्ट स्क्वायर नंबर एंड 243 इज ऑल्सो नॉट अ परफेक्ट स्क्वायर नंबर. सो डेफिनेटली यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, वी हैव टू टेक समथिंग कॉमन. ओके, अगर कुछ परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं बनेंगे सो कॉमन जाएगा, सो वी हैव टू टेक कॉमन. यहाँ पे क्या कॉमन लेंगे, 3xy कॉमन लेंगे, इधर बच जाएगा एक्स स्क्वायर, इधर बचेगा -81y² अब देखो दे बिकेम अ परफेक्ट स्क्वायर नंबर सो यूजिंग कर्ली ब्रैकेट, बिकॉज होल स्क्वायर्स में लिखना है मेरे को, राउंड ब्रैकेट यूज होगा, 9y होल स्क्वायर. सो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ 3xy × x+9y x-9y. दिस इज हाउ क्वेश्चन नंबर 28 विल बी डन. क्वेश्चन नंबर 29 इज एन इम्पॉर्टेंट वन, क्वेश्चन नंबर 30 इज इम्पॉर्टेंट, 31 इज इम्पॉर्टेंट एंड एज वेल एज 32 इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट. ओके, सो लेट अस सी हाउ 29 विल बी डन. ए टू द पावर 4 माइनस 81. ए टू द पावर 4 कैन बी रिटन एज ए स्क्वायर होल स्क्वायर, 81 कैन बी रिटन एज 9 होल स्क्वायर. सो इट विल बी ए स्क्वायर प्लस 9 इंटू ए स्क्वायर माइनस 9. अब देखो ये वाला और ये वाला वापस परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, इसको वापस हम लोग ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर के फॉर्म में लिख सकते हैं, इसमें वो फॉर्मूला नहीं लगेगा लेकिन इस एक्सप्रेशन में लग जाएगा. सो अगेन इट विल बी कन्वर्टेड इन द फॉर्म ऑफ ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, बस इतना ही डिफरेंस है. यहाँ पे दो बार फॉर्मूला अप्लाई करना पड़ेगा, a+3 × a-3. ओके, गॉट इट आई होप. ठीक है, सिमिलरली क्वेश्चन नंबर 30 है, देखते हैं क्वेश्चन नंबर 30. दिस 30 इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट, वट एवर आई हैव मार्क द क्वेश्चन विद स्टार आर इम्पॉर्टेंट वाइल प्रैक्टिसिंग, अच्छे से प्रैक्टिस करना. सो इट विल बी एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर. अगेन यहाँ पे फॉर्मूला लग जाएगा, यहाँ पे प्लस है बोल के हम फॉर्मूला नहीं लगा सकते,
ओनली इट इज इट शुड बी इन द फॉर्म ऑफ ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर. सो इसको मैं लिख सकता हूँ एक्स होल स्क्वायर माइनस वाई होल स्क्वायर विच इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इंटू एक्स प्लस वाई इंटू एक्स माइनस वाई. दैट्स हाउ क्वेश्चन नंबर 30 विल बी डन. ओके सो नाउ लेट्स सी क्वेश्चन नंबर 31. ओके सो क्वेश्चन नंबर 31 जो है वो है ए टू द पावर 4 माइनस 16 ए टू द पावर एक्स टू द पावर सॉरी 4. ठीक है सो देखो इसको कैसे सॉल्व करेंगे. ए टू द पावर 4 को हम लोग लिख सकते हैं ए स्क्वायर होल स्क्वायर माइनस 16 का रूट होगा 4, एक्स टू द पावर 4 का रूट होगा एक्स स्क्वायर होल स्क्वायर लग गया. ठीक है सो ये हो गया ए स्क्वायर प्लस 4 एक्स स्क्वायर इंटू ठीक है इट विल बी ए प्लस 2x ए माइनस 2x. ठीक है समझ में आ रहा है आई होप. 32 एंड 33 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ का इस पूरे एक्सरसाइज का. सो ध्यान से देखना. सो लेट्स सी क्वेश्चन नंबर 32. क्वेश्चन जो है एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर प्लस 2x प्लस 1. सो ए प्लस बी होल स्क्वायर बनाने के लिए हमारे पास कितने टर्म होने चाहिए? दो टर्म होने चाहिए. इज इट ऑर नॉट? बट यहाँ पे कितने टर्म हैं? चार टर्म हैं. एंड आप देख रहे हो अगर मैं यहाँ पे एक्स स्क्वायर है माइनस वाई स्क्वायर इसमें ए प्लस बी इंटू एक्स माइनस वाई इंटू एक्स प्लस वाई हो जाएगा लेकिन ये टर्म में कुछ भी कॉमन नहीं जाएगा होल स्क्वायर भी नहीं लगेगा इसमें कुछ भी अप्लाई नहीं कर सकेंगे. सो अगर मैं ऐसा कर दूं तो वो रॉन्ग हो जाएगा. ठीक है ना. सो मैं क्या करने वाला हूँ देखो एक्स स्क्वायर प्लस 2x प्लस 1 को एक साथ लिख के इधर वाई स्क्वायर लिखा. ऐसा क्यों? क्योंकि अगर मैं इसको ए स्क्वायर प्लस 2ab प्लस बी स्क्वायर वाले फॉर्मूला में डालूंगा तो ये हो जाएगा x प्लस 1 होल स्क्वायर. ठीक है ना. अगर इसको मैं उस फॉर्म में लिखता हूँ तो इट विल कन्वर्ट. देखो एक्स होल स्क्वायर प्लस 2 इंटू एक्स इंटू 1 कैन बी रिटन एज 1 होल स्क्वायर इंटू 1. एवरीथिंग इज बैलेंस्ड यू कैन सी हियर. ठीक है माइनस वाई स्क्वायर. सो ये बन जाएगा एक्स प्लस 1 होल स्क्वायर ए प्लस बी होल स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर कैन बी रिटन एज वाई होल स्क्वायर. सो अब बना ही अल्टीमेटली एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर के फॉर्मूला में ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर के फॉर्मूला में विच इज इक्वल टू ए प्लस बी इंटू ए माइनस बी. सो अल्टीमेटली मैं इसको लिखूंगा एक्स प्लस वाई प्लस 1 इंटू एक्स माइनस वाई प्लस 1. ठीक है इस तरह से क्वेश्चन नंबर 32 करना है. क्वेश्चन नंबर 33 इज एग्जैक्टली सिमिलर टू क्वेश्चन नंबर 32. ठीक है सो लेट अस सी क्वेश्चन नंबर 33. जो नेगेटिव टर्म है उसको हटा दो खाली. ठीक है ना. क्योंकि ए प्लस बी होल स्क्वायर में बी स्क्वायर जो होता है या ए स्क्वायर जो होता है वो नेगेटिव नहीं होता है. दैट इज अ वेरी लॉजिक आई एम अप्लाइंग व्हाट आई एम अप्लाइंग कि उसको मैं नहीं ले रहा हूँ. सो यहाँ पे है एक्स स्क्वायर प्लस 4 वाई स्क्वायर माइनस जेड स्क्वायर माइनस 4 एक्स वाई. दिस इज ऑल्सो मोस्ट इम्पॉर्टेंट सम. इसको मैं लिख सकता हूँ एक्स होल स्क्वायर. चलो ये वाला स्टेप हम लोग बाद में लिखेंगे थर्ड स्टेप में वरना आपको समझ में नहीं आएगा.
एक्स स्क्वायर, जेड स्क्वायर को मैं नहीं ले सकता क्योंकि बी स्क्वायर नेगेटिव नहीं होता है, सो दिस विल बी कैप्ट अलोन सेपरेटली ताकि मैं बाद में ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर वाला फॉर्मूला अप्लाई कर सकूँ. सो माइनस 4xy प्लस 4y स्क्वायर माइनस जेड स्क्वायर, सो इट विल बी एक्स होल स्क्वायर माइनस 2 इंटू एक्स इंटू, देखो 2y स्क्वायर को मैं 4y स्क्वायर को क्या लिख सकता हूँ, 2y होल स्क्वायर, सो इट विल बी 2y माइनस जेड को जेड होल स्क्वायर लिख सकता हूँ, सो इट विल बी एक्स माइनस 2y होल स्क्वायर माइनस जेड स्क्वायर. ठीक है, सो ये हो जाएगा एक्स माइनस 2y प्लस जेड, एक्स माइनस 2y माइनस जेड, लगा दिए फॉर्मूला, हो गया सॉल्व वेरी इजी. ठीक है, सो लास्ट के दो क्वेश्चंस जो है एमसीक्यूज, लास्ट के तीन क्वेश्चंस है हमारे पास एमसीक्यूज एंड हॉर्ड्स क्वेश्चन नंबर 36 तक. सो एमसीक्यूज देखते हैं. तो ये हो जाएगा 5x प्लस वाई होल स्क्वायर, है कि नहीं, 25 का स्क्वायर रूट 5 होता है और x प्लस वाई होल स्क्वायर को x प्लस वाई होल स्क्वायर लिख सकते हैं हम लोग. लाइकली इधर मैं क्या लिख सकता हूँ, 6 इंटू एक्स माइनस 2y होल स्क्वायर, सो इट विल बी a प्लस बी, है ना, इंटू ए माइनस बी, सो देखो सॉल्व करते हैं. 5 मल्टीप्लाई होगा, 5 जब मल्टीप्लाई होगा तो 5 इंटू एक्स इज 5x, 5 इंटू वाई इज प्लस 5y, 6 इंटू एक्स इज 6x, 6 इंटू 2y इज 12y माइनस प्लस माइनस हो गया. सो नाउ इट शुड बी वेरी क्लियर कि साइन आपको चेक करना ही है, साइन में कोई मिस्टेक्स मत करना. 5 इंटू एक्स इज 5x, 5 इंटू वाई इज 5y प्लस 5y माइनस 6 इंटू एक्स इज माइनस 6x माइनस 6 इंटू माइनस 2y इज प्लस 12y, 6 प्लस 5 इज 11x प्लस 5 माइनस 12 इज माइनस 7y. क्लियर है, 12 माइनस 5 7 होगा, 12 बड़ा है, 12 क्या माइनस, इसलिए ये हो गया. अभी 5x माइनस 6x इज माइनस x प्लस 12 प्लस 5 इज प्लस 17y, सो कोई ऑप्शन में ये है, ऑप्शन नंबर बी में ये आंसर है. व्हेन यू विल चेक यू विल गेट, सो आंसर इज ऑप्शन नंबर बी 11x माइनस 7y इंटू माइनस एक्स प्लस 17y. ओके, सो दिस इज हाउ क्वेश्चन नंबर 34 विल बी डन. नाउ लेट्स सी क्वेश्चन नंबर 35 एंड देन वी विल मूव टू क्वेश्चन नंबर 35. हम लोग ऑलरेडी क्वेश्चन नंबर 32, 33 ये सब किए, उसी तरह से होगा. ठीक है, सो लेट अस डू क्वेश्चन नंबर 35. सो यहां से देखो एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर प्लस 2xy विल मेक इट एक्स प्लस वाई होल स्क्वायर, इज इट, सो यहाँ पे बन जाएगा एक्स प्लस वाई होल स्क्वायर और इधर बन जाएगा जेड होल स्क्वायर विच इज इक्वल टू एक्स प्लस वाई प्लस जेड, लेकिन ए प्लस बी इंटू ए
माइनस बी, यहाँ पे ए की जगह पे एक्स प्लस वाई है और जेड के बी की जगह पे जेड है। सो कौन से ऑप्शन में ये आंसर है? यहाँ पे बोला है वन ऑफ द फैक्टर है ना। सो देखो कौन से ऑप्शन में इन दोनों में से कोई एक है। मेरे को ऑप्शन नंबर बी में ये वाला दिख रहा है। सो वन ऑफ द फैक्टर इज दिस वन एंड द अदर वन इज दिस वन। सो ऑप्शन में नंबर बी है, वन ऑफ द फैक्टर इज एक्स प्लस वाई माइनस जेड। सो लेट अस सी द लास्ट क्वेश्चन फॉर द वीडियो, क्वेश्चन नंबर 36 जो हॉर्ट्स का क्वेश्चन है, 36 नंबर, 256 एक्स टू द पावर 16 माइनस वन। ठीक है, 256 किसका स्क्वायर होता है? 16 का स्क्वायर होता है, 16 एक्स टू द पावर 8 होल स्क्वायर। सो 256 एक्स टू द पावर 16 को हम लोग लिख सकते हैं 16 एक्स टू द पावर 8 होल स्क्वायर। हम लोग को होल स्क्वायर में ही बनाना, तभी हम लोग फॉर्मूला लगा पाएंगे, माइनस वन होल स्क्वायर। अब ये क्या हो जाएगा, 16 एक्स टू द पावर 8 प्लस वन, ए प्लस बी इंटू अभी ए माइनस बी। ठीक है, इसमें तो फॉर्मूला नहीं लगा सकते क्योंकि ये ए प्लस ये ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर के फॉर्म में हो जाएगा। सो हम लोग इसमें फॉर्मूला लगा सकेंगे ये, क्योंकि इसको हम लोग ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर के फॉर्म में लिख सकते हैं। सो इट विल बी ये जो है 16 एक्स टू द पावर 8 प्लस वन एज इट इज निकल आते जाएगा, और यहाँ पे ये हो गया 4 एक्स टू द पावर 4 होल स्क्वायर माइनस वन का होल स्क्वायर। सो वापस इसमें फॉर्मूला लग गया और वापस हमको हमें दो फैक्टर और मिल जाएंगे। दिस विल बी 4 एक्स टू द पावर 4 प्लस वन इंटू 4 एक्स टू द पावर 4 माइनस वन। सो इसको हम लोग लिख सकते हैं 2x स्क्वायर होल स्क्वायर माइनस वन होल स्क्वायर। सो अल्टीमेटली अभी हो जाएगा हमारा एक्स टू 16 एक्स टू द पावर 8 प्लस वन इंटू 4 एक्स टू द पावर 4 प्लस वन। इधर से आएगा 2x स्क्वायर प्लस वन, ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर वाला फॉर्मूला लग गया ना। सो इट विल बी एक्स स्क्वायर माइनस वन। अब इसको 2 इज नॉट अ परफेक्ट स्क्वायर नंबर, सो हम इसको और फर्दर सॉल्व नहीं कर सकते। सो दिस इज आवर फाइनल फैक्टराइजेशन फॉर क्वेश्चन नंबर 36। क्वेश्चन नंबर 36 इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट, क्वेश्चन नंबर 35 इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। सो ये सभी क्वेश्चन आने वाले, स्टार्टिंग के क्वेश्चन इतने टफ नहीं है, सो वो सब एग्जाम में नहीं मिलेंगे आप लोगों को। सो दैट्स ऑल फॉर टुडे, थैंक यू।